आज कॉलेज में मेरा फर्स्ट डे है और मेरा कोई भी दोस्त नहीं है। खैर कोई बात नहीं, कोई मुझसे दोस्ती करे या ना करे, मैं तो सबसे दोस्ती करूंगी। मैं तेरे होठों पे खामोशी कभी देख सकती नहीं, सारी बातें मैं सुनूंगी सोनिया। तेरे दिल से ना कभी खेलूंगी, सारे राज अपने मैं तुझको दे दूंगी, मेरी जान तूने मुझको हाँ हेलो। मैं इस कॉलेज में न्यू हूँ और मेरा कोई दोस्त भी नहीं है, सो क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? मैं ऐसे वैसे किसी से दोस्ती नहीं करती हूँ। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है, मैं इसे जानती हूँ और मैं इसे पहले भी मिल चुकी हूँ। खैर छोड़, मैं तो आज कॉलेज में नहीं हूँ, मैं इसे कैसे पहचानूंगी? मैं भी ना, मैं साया बन के साथ तेरे रहना 24 घंटे, मैं रहना 24 घंटे, मैं आँखों से चुरा लू जाना तेरे जो भी गम थे, हाय तेरे जो भी गम थे, मेरी बाहों में आके तू जाना नहीं ऐसी रब से। अरे ये तो मेरे पिछले जन्म का दोस्त है, मेरी बेस्ट फ्रेंड, मैं उसे कल ही जाके बताऊंगी। कभी खेलूंगी सारे राज अपने मैं तुझको दे दूंगी, मेरी जान तूने। सुनो, तुम्हें पता है हम दोनों का पुनर्जन्म हुआ है, तुम मेरे पिछले जन्म की बेस्ट फ्रेंड थी। ये क्या मजाक है, मैं क्या तुम्हें पागल दिखती हूँ? मैं तुमसे दोस्ती नहीं करूंगी बोल के तुम मुझे मस्का लगा रही हो। अरे नहीं नहीं, मैं सच बोल रही हूँ। छोड़ो और निकलो यहाँ से और मुझे भी जाने दो। अरे इसे तो कुछ भी याद नहीं है, ये मेरी बेस्ट फ्रेंड थी, इसे सब कुछ याद दिलाना ही होगा। सुनो, तुम्हें भरोसा नहीं हो रहा ना कि हम दोनों का पुनर्जन्म हुआ है? चलो मैं तुम्हें वो जगह पे लेके चलती हूँ जहाँ पे हम दोनों पिछले जन्म में खेला करते थे। चलो। मैं तुझे जाने ना दूंगी, मैं तुझको अपनी बाहों में छुपा के रखूंगी, तू मान मेरी जान, मैं तुझे। ये देखो इस जगह को अच्छे से देखो, कुछ याद आ रहा है। अपनी आँखों में बसा के रखूंगी, ये देखो ये मंदिर, इसे अच्छे से देखो। मैं साया बन के साथ तेरे रहना 24 घंटे, मैं रहना 24 घंटे। ये ब्रेंच देखो, यहाँ पे हम दोनों टिफिन करने बैठा करते थे। चुरा लू जाना तेरे जो भी गम थे, हाय तेरे जो भी गम थे, मेरी बाहों में आके तू जाना नहीं ऐसी रब से मैं मांगू दुआ। निकी मुझे सब कुछ याद आ गया है। सारे राज अपने मैं तुझको दे दूंगी, मेरी जान तूने मुझको पागल है किया, मेरा लगता ना जिया तेरे बगैर, तू मान मेरी जान, मैं तुझे जाने ना दूंगी, मैं तुझको अपनी बाहों में छुपा के रखूंगी, तुझे जाने ना दूंगी, मैं तुझको अपनी आँखों में। फाइनली तुझे सब कुछ याद आ गया, मेरा बेस्ट फ्रेंड मुझे मिल गया है। और देख जहाँ पे हम लोग टिफिन टाइम में टिफिन करते थे, आज वहीं पे बैठे और खा भी रहे हैं।
वही है जो हम दोनों को पिछले जन्म में जान से मार दिया था, और अब फिर से हम दोनों के सामने आ गई। इसे कुछ याद आ जाए इससे पहले मुझे ही कुछ करना होगा, वरना ये हम दोनों के साथ फिर से कुछ कर सकती है। मैं तेरी आंखों में उदासी कभी देख सकती नहीं, तुझे खुश मैं रखूंगी सोनिया। मैं तेरे होठों पे खामोशी कभी देख सकती। कौन हो तुम और तू मुझे इस तरह इधर क्यों लेके आयो? मैं कौन हूँ तुम्हें याद नहीं है? मैं याद दिला देती हूँ, तुम ही इस स्टोरी की विलन हो। तुमने हम दोनों की दोस्ती के बीच में आके हम दोनों को जान से मार दिया है, और अब हम लोगों का पुनर्जन्म हुआ है। मैं पिछले जन्म का बदला लेने आई हूँ। पिछले जन्म में तो तुमने हम दोनों को मार दिया था, लेकिन इस जन्म में मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। रुको। ये स्टोरी का विलन मैं नहीं, कोई और है। और तुम्हें आधा बात ही याद आया है, अब पूरा बात याद करना बाकी है। तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड मैं थी, और तुम जिसे अभी अपने बेस्ट फ्रेंड मान रही हो वो है असली विलेन। याद करो निकी, मैं हूँ दीपा तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड। याद करो। मैं साया बन के साथ तेरे रहना 24 घंटे, मैं रहना 24 घंटे। मैं आँखों से चुरा लू जाना तेरे। तो गाइस चलो आज मूवी देखने चलते हैं। हाँ हाँ, लेकिन सबके अपना अपना पैसा भरेगा, ठीक है? मैं मूवी देखने नहीं जाऊंगी, तुम लोग जाओ, क्योंकि मेरे पास मूवी देखने के लिए पैसे नहीं है। अरे निकी तो क्या हुआ, तेरे पैसे मैं दे दूंगी, अब चलो। लेकिन दीपा तूने तो अभी कहा था सब अपने पैसे भरेंगे, लेकिन तू इसकी मदद क्यों कर रही है? इसके पास पैसे नहीं है तो नहीं जाएगी, सिंपल सी बात है। क्योंकि ये मेरी दोस्त है और दोस्त की मदद करना मेरा फर्ज है। तो तेरा दोस्त तो मैं भी हूँ ना, तो मेरी मदद भी कर। तू मेरा दोस्त है और ये मेरी बेस्ट फ्रेंड है, अब बात खत्म कर और चल। दोस्त और बेस्ट फ्रेंड, निकी से पहले मैं आई थी और वो निकी कुछ दिन पहले आई, अब वो इसकी बेस्ट फ्रेंड बन गई और वो अपने पैसे उसके ऊपर खर्चे कर रही है। सुनना निकी, मैं तेरे लिए बुक्स डायरी और पेन लेके आई। स्कूल छुट्टी के बाद स्कूल के पीछे खड़े रहना, हाँ मैं तेरे लिए लेके आऊँगी, क्योंकि स्कूल में दूंगी तो मिस्टर को पता चलेगा और वो खामखा गुस्सा करेगी तेरे पर, ठीक है? ओ तो मेरे पीठ पीछे ये सब गुल खिला रही है, वो लोग की नज़र में अब मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ। ये दीपा कहाँ रह गई, अभी तक नहीं आ रही है, और कब तक वेट करूँ मैं? टूटी खामोशी कभी देख सकती नहीं, सारी बातें मैं सुनूंगी सोनिया। तेरे दिल से ना कभी खेलूंगी, सारे राज अपने मैं तुझको दे दूंगी। मेरी जान तूने मुझको पागल है किया, मेरा लगता ना जिया तेरे बगैर। तू मान मेरी जान, अब मुसीबत ही खत्म हो गई। ना दूंगी मैं तुझको अपनी बाहों में छुपा के रखूंगी। तू मान मेरी जान, मैं तुझे जाने ना दूंगी, मैं तुझको अपनी आंखों में बसा के रखूंगी। सॉरी दीपा, मुझे माफ कर दे, मैं तुझे ये स्टोरी की विलेन समझ रही थी, लेकिन ये स्टोरी की विलेन तो कोई और ही है। लेकिन तुझे ये सब कैसे याद है? मुझे तो सब कुछ बचपन में ही याद आ गया था, मैं तो बस अपने बेस्ट फ्रेंड को ढूंढ रही थी इतना दिन। फाइनली आज जाके मुझे मेरा दोस्त मिल ही गया। हाँ, लेकिन अभी तक एक काम बाकी है, हमारी दुश्मन को उसके किए की सजा तो देना ही होगा ना।
दोनों को क्या लगा था मैं तुम दोनों को ये सब करने दूंगी? याद तो मुझे पहले आ गया था। यहाँ पे हम दोनों टिफिन करने बैठा करते थे। अरे इसे तो कुछ भी याद नहीं है, और इसका बचपन मैं नहीं दीपा था, इन दोनों को मैंने ही मारा था। इससे पहले इसे सब कुछ याद आ जाए मुझे इसे खत्म करना पड़ेगा। अब मुझे अपने पिछले जन्म का मौत का बदला लेना है, वो भी तुम दोनों से। और मैं इस जन्म का ही बदला लूंगी। इस बार मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, हमारी दोस्ती नहीं तोड़ने दूंगी। दीपा से छोड़ दे। दीपा मुझे माफ कर दो, प्लीज मुझे जाने दो, मैं दोबारा कभी ऐसा नहीं करूंगी। मैं भी जीना चाहती हूँ और मैं हमेशा तुम दोनों का दोस्त बन के रहूंगी, प्लीज मुझे जाने दो। दीपा इसे छोड़ दे, मुझे लगता है इसे अपने गलती का एहसास हो गया है, छोड़ दे इसे। तेरे दिल से ना कल भी खेलूंगी, सारे राज अपने मैं तुझको दे दूंगी।